राम राम भाई सारे ने। तो भाई आज हम मशरूम फार्म पे दिन 8वां और भाई आज थी कंपोस्ट की मिक्सिंग। तो सबसे पहले थोड़े फैले थोड़े पे अपना जिप्सम, अमोनिया सल्फेट, यूरिया, चोकर वगैरह डलवा लिए, ये सारे फैलवा लिए। उसके बाद इतने में आ गई थी अपनी चिकन मिन्योर की गाड़ी, यानी मुर्गी के बीट की, वो भी ऊपर ही खाली करवा दी। वो खाली करने के बाद सारे माल को थोड़े ऊपर फैला लिया और भाई उसके बाद शुरू कर दी मिक्सिंग। और भाई मिक्सिंग करते करते हो गई शाम। ये देखो अच्छी तरह फैला रखा था और भाई मिक्सिंग का ढेर लगा दिया। अब भाई ऐसे बनता है कि मशरूम का कंपोस्ट। अब इसकी हर स्टेप आपको दिखाऊंगा। चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और भाई धन्यवाद।